दोस्तों नमस्ते एंड वेलकम बैक टू आवर चैनल। दोस्तों बेसिकली मुझे जो रेनी डेज है वो बहुत अच्छे लगते हैं। उसका रीज़न बिहाइंड दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो कि माउंटेन के ऊपर पूरा जो क्लाउड है वो पूरा क्लाउड उतर चुका है और रेनी डेज का ऐसा क्लाइमेट बन चुका है दोस्तों। तो दोस्तों ये वाला सीज़न मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। आपको कौन सा सीज़न अच्छा लगता है मुझे कमेंट करके बोल दीजिए, और ऐसे ही वीडियो के लिए अपने चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक यू, थैंक्स अ लॉट फॉर वॉचिंग।